आजकल जो लोग जल्दी बीमार पड़ रहे हैं उसका सबसे बड़ा रीजन है रोटी। अब आप बोलोगे सर रोटी कैसे हो सकता है? देखो, जो पुराने जमाने की महिलाएं होती थी, हमारी दादी नानी, वो रोटी को तवे पर रखकर कपड़े की मदद से सेका करती थी। अभी महिलाएं ढूंढती है शॉर्टकट, और रोटी जल्दी बनाने के लिए वो रोटी को डायरेक्ट गैस पर रख के सेकती है। अब गैस में से निकलता है कार्सिनोजेनिक नाम का केमिकल, जिसका एक ही काम है, ये व्यक्ति की इम्यूनिटी को कम करता है। व्यक्ति की अगर प्रतिरोधक क्षमता कम होगी तो वो जल्दी थकेगा, जल्दी बीमार पड़ेगा, और छोटी छोटी बीमारियों में हम लोग एडमिट हो जाते हैं कहाँ? हॉस्पिटल में।